हेलो फ्रेंड्स, प्रदीप इलेक्ट्रॉनिक वर्क में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास एक नेक बैंड रिपेयर के लिए आया है। तो फ्रेंड्स, आज हम इसी को रिपेयर करेंगे। कस्टमर ने बताया फ्रेंड्स, इसमें जो प्रॉब्लम है हमारे, वैसे तो ये ऑन हो रहा है लेकिन इसके दोनों ही स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है। तो फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे सभी नए व्यूवर से रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सिलेक्ट कर दीजिए ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि हमारे नेक बैंड ऑन हो रहा है या नहीं। तो हम पावर बटन को दबा कर रखेंगे और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ब्लू लाइट आ रही है। इसका मतलब ये है कि हमारा नेक बैंड ऑन तो हो रहा है। तो चलिए अब इसे खोल कर देखते हैं कि आखिर प्रॉब्लम क्या है हमारे इस नेक बैंड में। तो मैं बता दूं फ्रेंड्स, हमारी जो स्पीकर में आवाज़ न आने वाली प्रॉब्लम है ये ज़्यादातर हमारे इस वायर के ख़राब हो जाने की वजह से या वायर कहीं से ब्रेक हो जाने की वजह से आती है, या फिर कभी कभी हमारा स्पीकर भी ख़राब हो जाता है, उस वजह से भी हमारी नो साउंड की प्रॉब्लम बन जाती है। और तो और ये जो हमारा सर्किट बोर्ड रहता है फ्रेंड्स, इससे हमारी प्रॉब्लम बहुत ही कम आती है, ना के बराबर आती है समझो। तो सबसे पहले हम इसे खोल कर देखते हैं कि आखिर हमारी प्रॉब्लम वायर से है या फिर स्पीकर से है। तो चलिए हम इसे खोल लेते हैं कुछ इस टाइप से। बारीक वाला पेचकस ले लेना है आपको, या कोई भी बारीक चीज़ से आप इसे बड़े आसानी से खोल सकते हैं। तो कुछ इस टाइप से हमें इसे खोल लेना है। कोई कठिन काम नहीं है फ्रेंड्स, ये आप चाहे तो अपने घर पर भी कर सकते हैं। बस आपके पास एक सोल्डरिंग आयरन होना चाहिए और बाकी कुछ नहीं लगता इसका रिपेयर करने में। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से तो कोई हमारा वायर टूटा हुआ नहीं लग रहा है। ये जो हमारे इधर वाले वायर है जहाँ पर R+ और R- लिखा हुआ है, जो कि हमारे इस स्पीकर के वायर है, जो कि यहाँ से जाकर इस टाइप से यहाँ जुड़े हुए हैं। तो हम इन दोनों वायर को थोड़ी देर के लिए हटा लेते हैं ताकि हम चेक कर पाए कि हमारा स्पीकर सही है या नहीं। तो मैं हटा लेता हूँ दोनों को। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस स्पीकर को यहाँ से निकाल लिया है। अब हम इसे चेक करेंगे कि आखिर हमारा स्पीकर सही है या नहीं। तो इसे चेक करने के लिए, जैसे कि मैंने पहले भी वीडियो में नेक बैंड की रिपेयर की वीडियो डाली हुई है, उसमें बताया हुआ है कि मैं इस कंटिन्यूटी टेस्टर से ही चेक करता हूँ स्पीकर को। तो दोनों पॉइंट पर हम टच करके देखेंगे कि हमारा कंटिन्यूटी बता रहा है या नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है। इसका मतलब ये है फ्रेंड्स कि हमारे या तो इस वायर में फॉल्ट है हमारा, या तो फिर हमारे स्पीकर में। तो चलिए इस स्पीकर को भी खोल कर देख लेते हैं। खोलने से पहले हमें एक चीज़ चेक करना होता है फ्रेंड्स कि हमारा वायर कहीं से डैमेज तो नहीं है। अगर वायर कहीं से डैमेज होगा तो भी हमारी प्रॉब्लम बन सकती है। तो वैसे तो कहीं से डैमेज नहीं लग रहा है देखने से, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा डाउट है फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ से थोड़ा लग रहा है कि डैमेज है अंदर से। तो हमें इतना यहाँ से वायर को छील कर देख लेते हैं कि हमारा प्रॉब्लम यहीं पे है या फिर और कहीं पे। तो मैं इसको छील लेता हूँ थोड़ा सा। कटर से नहीं छिला रहा है फ्रेंड्स,
तो दूसरा तरीका है हमारे पास, ब्लेड से हमको थोड़ा थोड़ा कट कर लेना है ऊपर ऊपर साइड से। ज़्यादा अंदर तक नहीं करना है, नहीं तो हमारा अंदर वाला वायर भी कट जाएंगे। सिर्फ हमें ऊपर ऊपर वाला कवर को कट करना है, जिससे कि हमारा वायर छिल जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये इस वायर को छिला इतना, लेकिन हमारे यहाँ से भी डैमेज नहीं है। तो चलिए अब स्पीकर को ही खोल कर देख लेते हैं, अगर क्या पता हमारे स्पीकर में ही प्रॉब्लम हो। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने स्पीकर को तो खोला, लेकिन ये पूरा ही खुल गया। तो फ्रेंड्स, आपको स्पीकर को खोलते समय भी थोड़ा ध्यान देना है, नहीं तो आपका स्पीकर भी ख़राब हो सकता है। खैर मेरे पास तो दूसरा स्पीकर है, मैं दूसरा डाल दूँगा। तो चलिए सबसे पहले इस स्पीकर हमारा ख़राब हो ही चुका है, तो इसके वायर भी हटा लेते हैं। तो अब हम इस वायर के दोनों पॉइंट को चेक कर लेंगे कि हमारा दोनों पॉइंट बता रहे हैं या नहीं। तो दोनों पे मैंने रख लिया एक प्रोब को, और यहाँ से हम एक एक करके चेक करेंगे। देखिए ये तो सही बता रहा है। दूसरे वाले को चेक करते हैं, दूसरा तो नहीं बता रहा है फ्रेंड्स। एक बार हम इस वायर को स्क्रैच करके देख लेते हैं, क्या पता हमारा वायर यहाँ से स्क्रैच ना हो, इसलिए नहीं बता रहा हो। या तो आपको स्क्रैच कर लेना है इस वायर को, या तो फिर लाइटर से जला लेना है। तो मैं जला लेता हूँ। वायर को जलाने के बाद थोड़ा सा साफ कर ले कि हमारा कार्बन यहाँ से हट जाए। तो चलिए अब चेक कर लेते हैं कि हमारा वायर सही है नहीं। वैसे तो हमारा एक वायर चालू था, दूसरा भी चालू है कि नहीं देख लेते हैं। तो नहीं फ्रेंड्स, शायद नहीं है जो वायर चालू, हमें वायर को चेंज करना पड़ेगा। देखिए कंटिन्यूटी तो चालू है, पर हमारा वायर नहीं बता रहा है। तो इस साइड का भी रहने देते हैं, दूसरे साइड का खोल कर चेक करते हैं, क्या पता दूसरे साइड में यही प्रॉब्लम हो। अगर दूसरे साइड का भी वायर ख़राब होगा और स्पीकर ख़राब होगा, तो हम दोनों स्पीकर और वायर नया डाल देंगे। तो देखिए मैंने दूसरे साइड से भी खोल लिया है इसे। अब ये हमारा जो छोटा सा यहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है, इसे बाहर निकाल कर हम अपने स्पीकर वाले जो वायर है, जो इससे वायर से आए हुए हैं यहाँ पर, इनको हम यहाँ से अलग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने वायर को अलग कर लिया है। यहीं से थोड़ा सा डैमेज लग रहा है, तो हम इस वायर को थोड़ा सा कट करके इसे थोड़ा सा स्क्रैच करके देख लेते हैं, क्या पता हमारे वाला वायर यहीं से ख़राब हो। तो थोड़ा कट करने के बाद हम इसे थोड़ा लाइटर से जला कर देख लेते हैं कि हमारा कंटिन्यूटी बताता है या नहीं। तो चलिए मैं इसे जला लेता हूँ। दोनों वायर को जलाने के बाद थोड़ा साफ कर लेते हैं। तो देखिए हमारा साफ हो चुका है। अब हमें चेक करेंगे इसकी कंटिन्यूटी, कि हमारा स्पीकर और वायर सही है या नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा नहीं बता रहा है, ये वाला भी बिल्कुल कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है। शायद हमारा ये वाला वायर भी ख़राब है। वायर कहीं से डैमेज तो नहीं लग रहा है।
बिल्कुल ठीक दिख रहा है। तो चलिए इस स्पीकर को भी एक बार खोल के देख ही लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा ये वाला भी स्पीकर ख़राब ही है, तो हम दोनों स्पीकर डाल देते हैं दूसरे वाले, नए वाले। तो देखिए मेरे पास एक लीड वाला ईयरफोन है, वैसे पुराना ही है, नया नहीं है। आप चाहे तो नया भी लेकर आ सकते हैं। तो मेरे पास एक पुराना ख़राब ईयरफोन है, शायद इसके स्पीकर ठीक होंगे, तो हम इसी को लगा देते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारा जो स्पीकर था पुराना वाला, उसके माप का हम इसे कट कर लेंगे। तो देखिए हमारा पुराना वाला यहाँ तक आ रहा है। कोई बात नहीं, हम थोड़ा सा लंबाई रख देते, इसको यहाँ से कट कर लेते। तो देख ले एक बार, दोनों बराबर होना चाहिए। तो दोनों को कट कर लेते हैं यहाँ से। तो देखिए हमने दोनों को कट कर लिया है। अब हम दोनों वायर को छील लेते हैं। तो आपको छीलने से पहले एक काम ज़रूर करना है। देखिए अभी मैंने वायर को छीला नहीं है। सबसे पहले आप इस वायर को इसके अंदर डाल दें। अगर हम वायर को छील लेंगे तो फिर डालने में तकलीफ़ हो सकती है, इसलिए पहले ही इसमें डाल दें। इस टाइप से ढकेल ढकेल के। तो देखिए हमने इसमें से इसे अंदर डाल दिया है। अब हम इसे छील कर इसे यहाँ पर सोल्डर कर देंगे। तो मैं छील लेता हूँ। छीलने के बाद अब हम इसे लाइटर से जलाकर इसका पॉलिश हटा लेंगे और इसे स्क्रैच करके सोल्डरिंग कर देंगे। देखिए मैंने लाइटर से जलाने के बाद इसे स्क्रैच कर दिया है। अब सबसे पहले हम इसे एक बार चेक कर लेंगे कि हमारा स्पीकर सही है या नहीं। तो ले लेता हूँ ना कंटिन्यूटी टेस्टर। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा कंटिन्यूटी बता रहा है और स्पीकर से भी थोड़ी थोड़ी किरकिर की आवाज़ आ रही है, इसका मतलब हमारा स्पीकर सही है। तो अब हम कर देंगे इसे सोल्डर। तो सोल्डर करने के लिए इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सोल्डरिंग पेस्ट लगा देंगे ताकि हमारा अच्छे से सोल्डर पकड़ ले। अच्छे तरीके से सोल्डरिंग कर देंगे हम इस वायर को सबसे पहले। तो हमने सोल्डर कर दिया है वायर को। अब हम जो एक्स्ट्रा वायर है उसे कट कर देंगे। अब जो है हमारा जो एक्स्ट्रा वायर है यहाँ से, इसको हम कट कर देंगे। तो देखिए हमने कट कर दिया है। अब हम इन दोनों वायर को, ये वाले जो दोनों पॉइंट है इस पर शोल्डर कर देंगे। ये जो दो हमारे खाली पॉइंट है इसके ऊपर। तो वायर थोड़ा ज़्यादा खींचा गया तो इसे बाहर खींच लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने इसमें सोल्डरिंग कर दिया अपने वायर को। तो एक बार अब ऑन करके देख ही लेते कि हमारा स्पीकर ऑन हो रहा है या नहीं। फिर इसे हम बंद कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ऑन हो रहा है और साउंड भी आ चुकी है। तो पावर ऑफ कर दिया हमने। अब हम इसे यहाँ पर इसकी फिटिंग कर देंगे अच्छे से। तो थोड़ा एक्स्ट्रा वायर है तो थोड़ा मैं खींच लेता हूँ बाहर की तरफ।
हाँ, तो हमने इस साइड को इसको फिटिंग कर दिया है। हमारा एक साइड का स्पीकर ओके हो चुका है। अब इस साइड का भी देख लेते हैं, इसे भी हम लगा देते हैं। तो हमने इसे भी खोल लिया है। अब सबसे पहले हम इस वायर को यहाँ से डाल लेंगे अंदर। तो हमने वायर को बाहर निकाल लिया है। अब हम इसे अपने आवश्यकता अनुसार छील लेंगे और इसे भी वैसे लाइटर से जलाकर स्क्रैच कर लेंगे। ज़्यादा देर तक नहीं जलाना है फ्रेंड्स, आपको हल्का सा आँच दिखाना है जिससे कि हमारा पॉलिश जल जाता है। अब हम इसे स्क्रैच कर लेंगे, साफ कर लेंगे ताकि हमारा शोल्डर इसके ऊपर अच्छे से पकड़ सके। अब हम इसके ऊपर कर देते हैं शोल्डर। तो शोल्डर पेस्ट लगा लेते हैं सबसे पहले। तो अब हम इसको शोल्डर कर लेते हैं। तो हमें शोल्डर करके इस एक्स्ट्रा भाग को कट कर दिया है। अब हमें इन दोनों पॉइंट को जोड़ना होगा, दोनों वायर को। ये वाले दोनों पॉइंट पर जहाँ पर R-R+ लिखा हुआ है, मैं आपको दिखा दूँ अच्छे से एक बार। देखिए, ये जो हमारा R- और R+ लिखा है, ये है हमारा राइट स्पीकर का प्लस और ये राइट स्पीकर का माइनस। और यहाँ लिखा है L- और यहाँ L+। तो ये हमारा लेफ्ट स्पीकर का माइनस, लेफ्ट स्पीकर का प्लस। और इधर साइड लिखा हुआ है हमारा B+B-। तो ये दोनों हमारे बैटरी के पॉजिटिव नेगेटिव के पॉइंट है। तो हम अपने राइट वाले स्पीकर के दोनों वायर को यहाँ जोड़ देते हैं। हाँ, तो मैंने दोनों वायर को जोड़ दिया है। अब एक बार हम पावर ऑन करके देख लेते हैं कि हमारे स्पीकर में आवाज़ आ रही है या नहीं। तो ये बीच वाला हमारा पावर बटन है, तो इसे दबा कर रखेंगे। सॉरी दोस्तों, बटन इस साइड है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा पावर ऑन हो चुका है और साउंड भी आ चुकी है इस वाले स्पीकर में। देखिए, मैंने पावर ऑफ कर दिया है। अब हम इसकी अच्छे से फिटिंग कर देंगे। तो कुछ इस प्रकार से हम इसको अच्छे से फिट कर देंगे। तो देखिए, हमारा कंप्लीटली रिपेयर हो चुका है। एक बार हम इसे ऑन करके चेक करते हैं। हाँ, तो दोस्तों, हमारे दोनों ही स्पीकर में अच्छे से आवाज़ आ रही है। तो फ्रेंड्स, हमारा नेक बैंड परफेक्टली रिपेयर हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर दीजिए ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फ्रेंड्स, थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को फुल वॉच करने के लिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। थैंक यू, धन्यवाद।